हे गाइस, आज सुबह में मेरे दोस्त सतीश के रूम पे गया था, तभी मुझे डिलीवरी बॉय का कॉल आया। 2 दिन पहले मैंने क्रिएटिन का ऑर्डर दिया था बिग मसल के ऑफिशियल साइट से। उस पर डिलीवरी डेट थी 22 अगस्त, लेकिन 20 अगस्त को ही मेरा पार्सल मुझे रिसीव हुआ। डिलीवरी वाले भैया ने मुझे 2 मिनट बोलते बोलते आधा घंटा वेट करवाया। उसके बाद फाइनली भैया मेरे डेस्टिनेशन पे पहुंच गए। उसके बाद मैं पार्सल रिसीव करने के लिए 3rd फ्लोर से भागते भागते ग्राउंड फ्लोर तक गया। देन पार्सल रिसीव करने के बाद मेरा कैश ऑन डिलीवरी था। मैंने भैया को पेमेंट किया और एक्साइटमेंट के साथ सतीश के रूम पे गया। रूम पर आधे घंटे से सतीश मेरा वेट कर रहा था। मैं रूम पे पहुंच गया। सतीश ने मुंह को कुछ तो भी लगाया था। देन सतीश ने मुझे वीडियो बनाने में एंड क्रिएटिन अनबॉक्स करने में हेल्प की। हम दोनों ने मिलकर क्रिएटिन का बॉक्स अनबॉक्स किया। क्रिएटिन की पैकिंग मुझे बहुत अच्छी लगी।